सफेद और लाल बैलों की जोड़ी बहुत मेहनती होती है। वे सेब के खेत उगाते हैं। कुछ सालों की मेहनत के बाद सेब के दरख्त बड़े और फलदार हो जाते हैं। एक दिन अचानक बदमाश बंदर आते हैं और सेबों को तबाह करने लगते हैं। जब सफेद बैल यह देखता है तो उनसे भगाने के लिए उनसे लड़ता है, लेकिन बदमाश बंदर उस अकेले बैल को हरा देते हैं और बैल उदास होकर लाल बैल को बुलाने जाता है। लाल बैल और सफेद बैल मिलकर बंदरों का मुकाबला करते हैं और बंदरों को मारकर भगा देते हैं और फिर से सेब के दरख्त ठीक हो जाते हैं। इन दोनों के लिए एक लाइक तो बनता है।